Person that means less, more than the less of the truth. Truth is not, truth is very small. It is more than the small truth in the assertion that working knowledge of ancient history is necessary to the intelligent interpret of current events. Yes, sir? A working knowledge of ancient history is necessary to be the intelligent interpretation of what? Current events. तो जितनी भी अर्लियर इन द आई सेड दैट एंशियंट हिस्ट्री में इंडस वैलीज में या मगधन मौर्यन एम्पायर में व्हाट दे हैव डन, तो दैट उसकी इंटरप्रिटेशन से सेम वी हैव बीन एबल टू यूटिलाइज और उसी को अप्लाई किया जाए. दैट इज आई सेड दैट इट इज नॉट आई सेड दैट करेंट इवेंट्स में नेसेसरी नहीं है कम्प्लीटली. अ वर्किंग नॉलेज ऑफ एंशियंट हिस्ट्री इज नेसेसरी टू द इंटेलिजेंट इंटरप्रिटेशन ऑफ द करेंट इवेंट्स. देर इज मोर देन अ स्मॉल ट्रूथ in the assertion. There is more than a small truth in the assertion that the working knowledge of ancient history is necessary to the intelligent interpretation of the I said that. Lekin yadi hum log dekhen, I said in the field of I said administration like Mauryas, yes or not, the administrative structure that they have developed. We have been able to see, I said that in the period of, I said that Akbar and the Aurangzeb that they have developed, the way the Delhi Sultanate has developed. In the ancient history, may, if I am talking about not all kind of interpretation, yes or not? We have been able to utilize it, ask it current issues ko lekar. We have been able to see that Vedas, we have seen Vipnishats and all, they have never said that there should be idolatry worship. उससे हमने क्या किया, सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म. ऑल नहीं लेना है बट वी हैव टू टेक. अगेन वर्ड को समझे, आई सेड दैट देयर इज मोर देन अ स्मॉल ट्रूथ, नॉट इट इज ऑल ट्रूथ इन द एसर्शन दैट अ वर्किंग नॉलेज ऑफ एंशियंट हिस्ट्री इज नेसेसरी टू द इंटेलिजेंट इंटरप्रिटेशन ऑफ करेंट इवेंट्स. उस समय भी आई सेड दैट देयर इज अ पॉलिटिकल सिनेरियो, इकोनॉमिक सिनेरियो, अर्थशास्त्र वाज देयर इन द मौर्य. Yes or not? I said that we have been able to see. Humne dekha, if we'll go into the Vijayanagara Empire, there are, I said that one ruler is there. Yes or not? And another, I said that there is a Naikas used to be there. So they used to devolve the power. They used to devolve the power. Yes or not? Yes. Naikas. And then they devolve the power, or power it is in the small provinces. Naikas ko de diya gaya ki aap, you have a small army, horse and then elephant, everything. आप उस area से revenue generate करो, and then generate करने के बाद I said that you have to maintain, and the rest revenue has to come to the what? Treasury of ruler. It is clear. We have been able to see, लेकिन क्या effective रहा? बाद में नायकाज ही अपने आप को क्या बना लिए? Tell me, strong enough. What they have made? Strong बना लिए, and they have, I said that, started making their own regional power. And because of this, Vijayanagara Empire was, I said that, defeated by whom? Bahmani Kingdom, 5 Muslim states. Is it okay? तो यहां पर यह चीज क्या रही? तो devolution of power सही तो नहीं रही. Yes or not? या तो उसमें जो कुछ कमी हुई होगी वो पढ़कर समझना कि हमें, यदि मैं devolution of power कर रहा हूं तो मुझे किस लेवल तक करना चाहिए. Yes or not? So that they can demand their own independence. क्योंकि नायकास क्या किए, अपनी इंडिपेंडेंस डिमांड कर ली और कर ली अपना. दोबारा हम देखेंगे, I said that iktadari system has been started in, I said that medieval during the Iltutmish period. उनके पास enough money नहीं था, so अपने officers को क्या बोला, a land has been given and the revenue to be generated you have to give it to us. Yes or not? Yes or not? और फिरोज शाह तुगलक जाते जाते तक क्या हो गया, सिचुएशन खराब थी, पैसा नहीं था. इक्तादारी सिस्टम को उन्होंने बोला परमानेंट, तुम लोग रखो, मेरे पास पैसा नहीं है. उस समय के अनुसार से ठीक था, लेकिन अकबर आते ही इक्तादारी सिस्टम. तो हमने पढ़ा क्या कि लैंड किसी ऑफिशियल को दिया जा सकता है, क्या हम देते हैं आज के डेट में किसी ऑफिशियल को. उस समय क्या था कि फाइनेंशियल सिचुएशन को स्ट्रांग बनाने के लिए इक्तादारी सिस्टम हैज बीन आल्सो ब्रॉट अप. मेरी बात समझ रहे हैं? Not all, not all. I said there is more than a small of truth in the assertion. Yes, aunt?
A working knowledge of ancient history is necessary to the intelligent interpretation of current events. But the sage who uttered these words of wisdom might well have added something on the benefits of studying, particularly in a famous battle of history, for the lesson they contain for those of us who lead aspire to the leadership. If I am reading the French Revolution, if I am reading the American Revolution, if I am reading the Civil War of America, मुझे उससे फायदा होगा. Not all, but the small. And what I'll say that will be able to get the how to become a leader. How to become a what? Leader. Yes or not? जितने भी battles of the world which has been taken place, which is giving us an idea about to what? Leadership quality. Is it clear? Yes or not? Not all, but some. So I said that. Again I said that, but the sage, but समझ रहे हैं ना क्या होता है उसके बाद important line, the sage, किसी sage ने कहा, who uttered these words of wisdom might well have added something on the benefits of studying, particularly in a famous battles of the history, for the lessons they contain for those of us who lead or aspire to leadership. जो lead करना चाहते हैं और aspire to leadership, तो उनके लिए हमारे लिए क्या है? Beneficial है. ऐसा है ना? Those who want to lead and want to follow the leadership. Is it clear? The famous battles of the world is required. Such a study will reveal certain qualities and attributes which enable the winners to win. And certain deficiency. Such a study will reveal certain qualities and attributes which enable the winners to win. तो वहां से मैंने नेपोलियन से अमेरिका में सिविल वॉर को किसने फिनिश किया? अब्राहम लिंकन. क्यों फिनिश किया? कैसे फिनिश किया? बुद्धा को किसने अपनाया? गांधी ने. बुद्धिज्म वर्ड एंशिएंट हिस्ट्री का किसने अपनाया? गांधी ने. इफ आई से दैट, यदि मैं अब्राहम लिंकन की बात करूं, आप नहीं जानते हो उस बंदे को गांधी से भी अच्छे. आप सीखने के लिए इस वर्ल्ड में आए हो. वर्ल्ड में आप आज के डेट में ग्लोबल सिटीजन है आप. तो यदि आप अब्राहम लिंकन की बात करते हैं तो आप जानते हैं 1973 और 1987 तक वो इंडिपेंडेंट होके दे हैव बीन बिकम ऑन वन ऑफ द स्ट्रॉन्ग नेशन. उसके बाद क्या हो गया? नॉर्थ एंड साउथ डिवाइड हो गया. वन एग्रीकल्चर और वन कैपिटलिस्ट. एग्रीकल्चर बोलता है कि मैं इंपोर्ट करूंगा, क्योंकि उनको यूरोप से क्या मिल रहा है? चीप मशीनरी मिल रही है. और बोल रहा है कि मैं फार्म पर फोर्स लेबर भी करवाऊंगा. कैपिटलिस्ट बोल रहा है यदि तुम वहां से इंपोर्ट करोगे तो मैं कहां से बनाऊंगा? वो चीप दे रहा है तो मुझे उनको क्या करना चाहिए? कस्टम ड्यूटी बढ़ाकर उनकी इंपोर्ट को रोकना है. मैं प्रोड्यूस करने दो मुझे, नहीं तो हमारी चीज कौन खरीदेगा? तो वर्ल्ड यही करता है कि कस्टम ड्यूटी बढ़ा देता है और बाहर की चीजों को रोक देता है. इंडिया भी ऐसा करता है. सो दैट वी कैन इंपोर्ट को क्या कर दें. और इसी बीच में लड़ाई हुई और चलती रही. अब्राहम लिंकन आया, कई लोगों ने बहुत ट्राई किया, एंड देन देयर इज अ सिविल वॉर हैज बीन टेकन प्लेस इन द व्हाट? यूनाइटेड स्टेट्स. अब्राहम लिंकन ने बोला, तो चार शब्द बोले, अभी ज्यादा मैं नहीं जाऊंगा. आई सेड दैट ही हैज सेड दैट यू शुड रिमेंबर द मार्टियर्स हु हैज लॉस्ट देयर लाइफ फॉर द इंडिपेंडेंस ऑफ दिस नेशन. और ज्यादा खर्चा नहीं किया, थोड़ा सा पैम्पलेटिंग एंड ऑल, इट इज ऑल ओवर देयर, इट इज आई सेड दैट. और आप जानते होंगे, नाम तो सुना होगा अब्राहम लिंकन. ही इज द फादर हु हैज बीन एबल टू फिनिश द सिविल वॉर. तो वो लीडरशिप हो गई. यस आर नॉट? तो हम उन्हें कैरेक्टर को पढ़े. यस आर नॉट? अब कैरेक्टर को पढ़े, जैसे बड़ा जाता है ना कि कैसे बैटल किया हिटलर ने, हमने बोला लीड कैसे किया, पढ़ना है. इसीलिए लोग कई बच्चे कई स्टूडेंट्स को देखोगे, दे आर स्टडिंग इट, दे वॉन्ट टू लीड. कोई चीज कर रहे हो तो उस समय क्या आपका स्टेप ये सही है? ऐसा ना. और सबसे बड़ी चीज, तो जितने भी वर्ल्ड में अच्छे लोग बने हैं ना, उनमें एक चीज, चाहे वो कितने भी क्रूएल हो हिटलर, बट ही वॉज अ हम्बल बाय द नेचर. इफ यू मीट देम ना, किसी भी बड़े बड़े लोग बोलोगे हम्बल. और यदि आप, मैं आपको बता रहा हूं कि यदि हम्बलनेस नहीं है तो यू कैन नेवर डू एनीथिंग इन दिस वर्ल्ड, ऑन दिस अर्थ. ऑलवेज हैव ना हम्बलनेस. हॉटीनेस तो कभी होना ही नहीं चाहिए. हॉटनेस तो आपको आपके पेड़ के तने को काटने वाला काम करता है. तो एक चीज ऐसे बताया. सो आई सेड दैट इट इज, आई से सच स्टडी विल रिवील सर्टेन क्वालिटी एंड एट्रीब्यूट्स व्हिच एनेबल द विनर्स टू विन एंड सर्टेन डेफिशिएंसी व्हिच कॉज द लूजर्स टू. यस आर नॉट? एंड द स्टूडेंट विल सी द सेम पैटर्न
recurs constantly again and again throughout the centuries. Yes or not? It is getting my point. So we are saying that assumption, तो इसका मतलब हमें क्या है वर्ल्ड के बैटल और अपनी हिस्ट्री से क्या है सीखनी चाहिए. यस आर नॉट नॉट द ऑल बट दिस इज आई सेड द मोस्ट इंपॉर्टेंट. आई सेड ए स्टडी ऑफ द फेमस बैटल. क्या आपको पता है फ्रेंच रिवॉल्यूशन से हमारी सारी चीजें इन आवर आई सेड दैट इंटरप्रिटेशन से हमने क्या बनाया अपना प्रीएम्बल. यस आर नॉट अ स्टडी ऑफ द फेमस बैटल ऑफ द हिस्ट्री वुड हेल्प अस टू अंडरस्टैंड द मॉडर्न वॉरफेयर. कहाँ बोला मॉडर्न वॉरफेयर. अरे विनर्स टू विन लूजर्स टू लूज बोला है. मॉडर्न वॉरफेयर कहाँ पे बोला है. आप उस समय के वॉरफेयर के और आज के टेक्नोलॉजिकल वॉरफेयर को आप लीड कैसे करो वो आपको बताया है. मॉडर्न वॉरफेयर को कैसे सिखा सकते हो आप. हम बोल दें कि मैं बहुत अच्छा लीडर करूंगा और मेरे पास पीछे मिसाइल टेक्नोलॉजी कुछ है ही नहीं. चाइना बोलेगा अच्छा आ जाओ लीडर तुम्हारे को दो मिनट में खत्म करता हूं. समझ रहे हैं आप. तो मॉडर्न वॉरफेयर तो इट हैज नॉट बीन मेंशन. कहां डेराइव कर रहे हैं. हाउ यू आर डेराइविंग दैट इट इज मेंशन इन द पैसेज. मॉडर्न वॉरफेयर के लिए नहीं है. इट इज मेंशन फॉर द मॉडर्न वॉरफेयर आउट ऑफ द कंटेक्स्ट इट इज टॉकिंग अबाउट. यस बोलता है कि यस फेमस बैटल ऑफ द हिस्ट्री वुड हेल्प अस टू अंडरस्टैंड दैट प्रेजेंट वॉरफेयर इन विच हाउ टू लीड बाय द पीपल और दैट आई सेड दैट लीडर ऑफ द इंडियंस. तो अब मुझे बोलता कि यस तो इसका मतलब टीचिंग हम लोग ले रहे हैं. मॉडर्न वॉरफेयर कैसे लड़ना है उस आज का लोग तो आज सीख रहा है ना कैसे लड़ा जाएगा. यस कल को बोला जाता था आप लोग कई चीजें जानते होंगे. बोला जाता था ना कि जिसने रशिया जीत लिया उसको पूरे वर्ल्ड बन गया. बाद में थ्योरी चेंज. जिसने रीमलैंड जीत लिया उसने सारा है. तो थ्योरी की पॉइंट चेंजिंग. आज का लड़ाई का पैमाना चेंज हो गया. जब कहा जाता था जब तब टेक्नोलॉजी नहीं थी. यस आर नॉट देर इज नो नथिंग लाइक दिस हु कैन क्रॉस एंड गो ड्रॉप द बम. तब की ये थ्योरी थी कि जो वहां पर. तो मॉडर्न वॉरफेयर की लड़ाई का तरीका अलग है लेकिन विनर्स की क्वालिटी का तरीका सेम रहेगा. लीडरशिप की क्वालिटी का तरीका इसीलिए बोला नॉट द ऑल फॉर द सम. यस आर नॉट नहीं हम लोग सारा वो कैसे लड़ते थे छुप छुप के लड़ते थे. अब छुप छुप के लड़ेंगे वहीं पर घुसा वहीं पर मार देंगे खत्म कर देंगे पूरा बॉम्ब. अभी किया ना हम लोग सर्जिकल स्ट्राइक एक और. So, next one, first is wrong because it will help us to understand the modern warfare wrong. Studying the history is essential for anyone who aspires to. Studying the history is essential for anyone who aspires to be. तो ये है कि नहीं. It is I said that. Listen me. ध्यान से. एसेंशियल स्टडी द हिस्ट्री इज एसेंशियल फॉर. आप पहले बोलो क्या आप कभी बिना किसी किताब को पढ़े हुए. कई लोग ऐसे ऐसे झंडे गाड़े हैं खुद ही बने हैं और दूसरे के लिए वो बन गए. कैसे लड़ा जाता है. ऐसा ना उसने ये तो नहीं कहीं बोला इट इज एन एसेंशियल. बोला लेकिन लग तो रहा है हमने यदि बोलता कि स्टडी द हिस्ट्री इज स्टडिंग द हिस्ट्री इज गुड फॉर दोज हु एस्पायर्स. यही लिखा था जो चाहते हैं लीडर बनना उनके लिए वो चाहते हैं. पढ़ लो एक बार क्या आप मिल जाता है कुछ आइडिया. एसेंशियल तो नहीं है कि वहीं से विनर बनोगे आप वहीं से लीडर बनोगे. यदि बैटल हिस्ट्री बन के लीडर बन गए तो बन जा चलो चलो हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं हिस्ट्री सारे लीडर बन के निकलेंगे वर्ल्ड में. क्या हो सकता है हम सारी हिस्ट्री पढ़ ली और लीडर बन जाए. इसका कहने का समझ रहे हैं आप. द एसेंशियल वर्ड इज रॉन्ग. समझ में आ रहा है. तो इसमें कौन सा ऑप्शन होगा. यस टेल मी. बोथ आर रॉन्ग. सो इट इज आई सेड दैट इट इज रॉन्ग. नाइदर वन नॉट टू. इट इज क्लियर. नेक्स्ट वन इज आई सेड दैट passes